हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। और आज इंग्लिश असेसमेंट का हम पार्ट 13 जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं। 12 पार्ट अभी तक हम कर चुके हैं। जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और जाकर के वीडियो देखें, या फिर प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको डीएलएड बीटी से संबंधित सभी अपडेट्स मिलती रहेंगी, और साथ ही उनसे रिलेटेड जो भी वर्क होता है वो भी आपको मिलता रहेगा, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सभी से निवेदन है कि इन कोर्स को ज़रूर कंप्लीट कीजिए, क्योंकि एंड में आपको एक सर्टिफिकेट प्राप्त होगा, क्योंकि वो आपको आगे बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इस वजह से इन असेसमेंट की सीरीज़ ये चलाई जा रही है चैनल पर। तो स्टार्ट करते हैं। तो 13 पार्ट का पहला मॉड्यूल है, और पहला क्वेश्चन है द बर्ड्स डैश हैप्पीली इन द ट्रीज। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आई कांट स्लीप देयर इज़ अ डॉग डैश इन द स्ट्रीट। तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। थर्ड क्वेश्चन, डिड यू नो दैट donkeys dash। so option third is right। next question, fourth question, my cat dash whenever she is hungry। so option second is correct, meow। फर्स्ट मॉड्यूल कंप्लीट हो गया है, और अपना स्कोर चेक करते हैं, और उसके बाद कंटिन्यू करते हैं सेकंड मॉड्यूल। 4 आउट ऑफ 4 स्कोर हो गया है हमारा, और इसी के साथ हमारा फर्स्ट मॉड्यूल कंप्लीट हो गया है। चलिए नेक्स्ट मॉड्यूल स्टार्ट करते हैं, मॉड्यूल सेकंड मॉड्यूल स्टार्ट करते हैं, साउंड्स ऑफ एनिमल्स। वीडियोज़ इसमें देखिए सारी दी हुई हैं। जो साथी पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो वीडियोज़ के अंदर आपको कुछ एनिमेटेड के द्वारा दिखाई जाती है वीडियोज़ आपको, फिर उन्हीं से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए, क्लिक ऑन द राइट वर्ड। तो देखिए बकरी क्या करती है, कैसे आवाज़ जो है वो निकालती है, तो वो सारी चीज़ें हमें इसमें बतानी है। तो फर्स्ट का ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। जल्दी से आप आंसर से लिखते रहिए अपनी कॉपी पर। सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन का आपका ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन का आपका ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन का आपका ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपका ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। और हमारा सेकंड मॉड्यूल कंप्लीट हो चुका है। सिक्स आउट ऑफ 6 स्कोर कर लिया हमने अपने सेकंड मॉड्यूल में। अब स्टार्ट करते हैं हमारा थर्ड मॉड्यूल। थर्ड मॉड्यूल स्टार्ट करते हैं, मैच द एनिमल्स विद देयर साउंड्स। तो कौन सा एनिमल कौन सा साउंड करता है वो हमें मैच करना है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं रैबिट से। तो रैबिट क्या करता है, फर्स्ट में आ जाएगा आपका स्क्वील। रैबिट स्क्वील करता है। आउल क्या करता है, आउल आपका हूट करता है, HOOT। ध्यान से आप इसको करेंगे, या फिर आप स्क्रीनशॉट इसका ले लेंगे, या आप लिख लीजिए इसको। टाइगर क्या करता है, रोर। तो ये करेक्ट है, आपका सामने ये करेक्ट दिया हुआ है इस टाइम। माउस क्या करता है, माउस स्क्वीक करता है, ये भी करेक्ट है। और पिग क्या करता है, ग्रंट, ये भी करेक्ट है। तो ये करेक्ट सीक्वेंस आपको दिया हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आप इसको नेक्स्ट कर देते हैं।
सारे आंसर्स हमारे करेक्ट हैं। और वन आउट ऑफ वन हमारा स्कोर इसमें हो गया है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन हमसे इसमें पूछा गया था। अब चलिए फोर्थ मॉड्यूल स्टार्ट करते हैं। साउंड्स ऑफ एनिमल्स। फिल इन द ब्लैंक्स हमको करने हैं इसमें, तो मैं आंसर बता देता हूँ आपको। फर्स्ट का आंसर आपका हो जाएगा HOWLED, होल्ड। द वॉवल्स होल्ड एट द मून। फर्स्ट का आंसर आपका होल्ड हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है द टाइगर डैश एज इट चेज्ड इट्स प्रे। करेक्ट आंसर हो जाएगा रोड, ROARED, रोअर्ड। थर्ड क्वेश्चन है स्नेक डैश व्हेन दे फील थ्रेंड। करेक्ट आंसर हो जाएगा हिज। क्वेश्चन 4 द शीप डैश इन द मिडो ऑल डे लॉन्ग। करेक्ट आंसर ब्लेटेड। फोर आउट ऑफ फोर स्कोर हमारा इसमें हो गया है कंप्लीट, और इसी के साथ फोर्थ मॉड्यूल कंप्लीट हो गया है। लास्ट फाइनल स्टार्ट करते हैं हमारा फाइनल असेसमेंट। फर्स्ट क्वेश्चन फिल इन द ब्लैंक्स, और करेक्ट आंसर इसमें फर्स्ट का हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, हूट। एट नाइट द आउल हूट इन द ट्री। सेकंड क्वेश्चन द लेक इज फुल ऑफ साउंड ऑफ डैश फ्रॉग्स। ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा क्रोकिंग, साउंड ऑफ क्रोकिंग फ्रॉग। द बियर डैश एज ही वॉकड आउट ऑफ हिज केव। तो ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन द काउ इन द फील्ड हैज़ अ वेरी क्वाइट। ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन द माउस डैश व्हेन ही रैन थ्रू द रूम। करेक्ट ऑप्शन स्क्वीक्ड। क्वेश्चन सिक्स व्हेन आई एम ऑन द फार्म आई ऑलवेज हेयर द पिग्स। ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। सेवेंथ क्वेश्चन इन समर सीजन द गार्डन इज फुल ऑफ साउंड ऑफ bees. Option second, buzzing. Eighth question, there is a horse in the stable which keeps dash all the time. Option first. Question 9, did you know that elephants? Option first. Last question, the king of the jungle, the lion, made an enormous. तो ऑप्शन सेकेंड आपका सही हो जाएगा रोर। और इसी के साथ हमारा फिफ्थ मॉड्यूल कंप्लीट हो चुका है पार्ट 13 का, और 13 पार्ट कंप्लीट हो चुका है। स्कोर चेक करते हैं।
9 आउट ऑफ 10। किसी एक का आंसर सही नहीं लिया है तो कोई बात नहीं, इस चीज़ को स्किप करेंगे। एक दो आंसर अगर आपके आगे पीछे भी हो जाते हैं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कभी कभार मैंने आपको बताया है कि सर्वर करेक्ट आंसर को भी रॉन्ग काउंट कर लेता है। तो चलिए, इसी के साथ हमारा 13 पार्ट कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में 14 पार्ट स्टार्ट करेंगे। थैंक यू।